कोशिश तो पूरा रही। अरे यार तू शुरू कर दियो कहीं था आराम से चलियो। कहाँ गए पप्पा? गाड़ी स्टार्ट करो तो छोड़ो यार तुम। आई गई यार। चलावे को मैं तो साइकिल नहीं पाया। कहाँ गए? बड़ी ठंडी है यार, आग धापा तो खड़ा हो। अरे लाने पाते बड़ी ठंडी है तो हो यार, एकदम से खाचो ना। चलो ज्यादा दिक्कत ना। कहाँ गए? अरे यार तो हम दवाई करावे ला ना कि पर्ची कटावे। आओ वहीं से आओ। नहीं कटी चलो। कहाँ गए पापा? अरे हमारे मुड़ी अब क्या करो तो यार। चलो पापा हो तो लेके चलिए डॉक्टर के लगे ऐसे ही। देखो संभल कर। मुड़िया बचाओ। अरे यार बैठो यार, पापा परेशान ना करो, डॉक्टर साहब को परेशान करो। डॉक्टर साहब इनका खसिया खत्ती कुछ इलाज कर लेते हो। सुई लगा दी थन, पूरा मड़ खत्म। चलो लगाओ। आराम से पूछो डॉक्टर साहब। अरे डॉक्टर साहब ये हटो पापा हटो। हम कंफ्यूज करे हैं यार। हेलो भाई कुल दे दियो। डॉक्टर साहब माफ करो डॉक्टर साहब। अरे हो है यार, उठा यार। महीना परेशान ना पापा, तू छोड़ो तो बताइए टाइम तक पूरा डॉक्टर साहब भी देखते हैं। तू तो एकदम से बवाल कर आओ। पेशेंट का फोन है यार। बैठो। कहाँ गए? अरे डॉक्टर साहब लगा तू परा गए। चलो देखिए आओ। सुइया लिए रहे हो। डॉक्टर साहब आओ, ये भैया वो आओ देखो। चलो डॉक्टर साहब चलो। पका। मारो। कहाँ गए? अरे यार सुई लगा। बैठो देखो मारो। कहाँ गए पप्पा? अरे यार अरे कहाँ गए पप्पा? मारो। अरे पप्पा मन के कहीं लगाई दियो। हम डॉक्टर हो, कितने डॉक्टर हो? थोड़े दवाइयाँ बचा। मारो डॉक्टर साहब, मारो। पप्पा कहाँ चाहता हो यार? उतरो। तू ही बताओ दवाइयाँ कराई कि नहीं? अरे डॉक्टर साहब ना लगाओ, मेरे बड़ा दर्द है। कहाँ गए? अरे यार इसका इलाज तो डॉक्टर खटोल है, कहीं वहाँ है। चलो। अरे पप्पा का पटर बटा नो करो तो डॉक्टर साहब यही सेंट का सिनेमा गरम करो तो बता। अरे यार कहाँ पप्पा? अरे कहाँ गए हो तू? बड़ा तेज पेशाब लग रहा है। अरे तो इलाज कराया है, पेशाब कराया आज यहाँ रहा यार। इस मारो। चलो।